કાશ્મીરના શોપિયાં જિલ્લાના હિરપોરા ગામના ઘાઢ જંગલોમાં ભગવાન શિવની એક પ્રાચીન જગ્યા મળી આવી છે સ્થાનિક ગ્રામજનોએ મંદિરના આકારમાં એક વિશાળ ખડક પર ત્રણ શિવલિંગ શોધી કાઢ્યા આ સ્થળ મુગલ રોડથી લગભગ ત્રણ કિલોમીટર દૂર જંગલમાં છે અને માત્ર પગપાળા જ પહોંચી શકાય સ્થાનિક લોકોએ જણાવ્યું કે આ સ્થળને જોતાની સાથે જ તેઓએ વિસ્તારના અધિકારીઓ અને પુરાતત્વ વિભાગને તેના મૂળ અને ઐતિહાસિક મહત્વની તપાસ કરવા માટે જાણ કરી स्थानिक रहवासी तस्लीम अहमद कही रहा है कि हूँ पत्थर विषय तो नहीं तो परंतु मुझे ज़्यादा कुछ नॉलेज नहीं है कभी कभार जब हम यहाँ से गुजरते थे थे, तो मुझे, तो मुझे ये ख्याल आया कि ये निशान जो होते मंदिरों में हुआ करता है तो फिर मैंने कुछ जानकार लोगों से इसके बारे में पूछा तो ये उनने ये कहा कि ललित दत्ता का दौर हुआ करता था जिसमें एक अवंती वर्मा उस टाइम का राजा हुआ करता था और उसका एक भाई था शोर वर्मा। शोर शोर वर्मा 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 तो उसी शोर वर्मा के से यहाँ जो, जो बस्ती है ये बसाई गई है उस टाइम यहाँ पे बस्ती नहीं हुआ करती क्यों मतलब उससे पहले कहते हैं सौ साल पहले की बात है तो उस टाइम ज्यादा इसकी नॉलेज नहीं है लेकिन ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कुछ मंदिर बनाया हुआ था जिसकी वजह कुछ निशानियां यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं तो हमें भी जब पता चला तो मुझे लगा कि यहाँ पे कुछ लोग जो है इसकी पूजा करते थे इस जो इस रिलीजन से रिलेटेड होंगे तो फिर आप आए हो तो आप भी देख ही रहे हो कि यहाँ पे बिल्कुल जो शिव के जो निशान है एक नहीं दो नहीं तीन बने हुए हैं ये ऐसी तो नहीं बने होंगे तो क्या की जानेब से भी इस पत्थर को बहुत ज्यादा वायरल किया गया है न्यूजों पे भी आ चुका है ये कुछ डिपार्टमेंट आ भी गए हैं रिसर्च के लिए पता नहीं आने वाले वक्त में इसको क्या कुछ करना है लेकिन फिलहाल के लिए जो कुछ है वो आपके सामने है ये इसको हम कश्मीरी में बोलते हैं इसको हम पतल पल बोलते हैं पटल पटल पलकी यहां पे कुछ निशानियां है जैसे कि शिव बने हुए है एक दो तीन तो सामने है आपके तो लेकिन लोगों के कहने के मुताबिक ये पता चलता है यहां पे पहले एक मंदिर हुआ करता था आशुदी कश्मीर ના છુપાયેલા પુરાતત્વીય ખજાના પર ફરી રસ જગાવી દીધો છે જે આવાસ સ્થળોના સઘન સંશોધન અને સંરક્ષણની જરૂરિયાત પર ભાર મૂકે છે આ સ્થળની હકીકતો વધુ અભ્યાસ અને તપાસ દ્વારા વધુ સારી રીતે સમજી શકાય છે જે હાલમાં ચાલી રહી છે